क्या 2025 में आपको भी शॉटगन चलाना नहीं आता है? मजाक मस्ती बाद में, अब थोड़ा सीरियस होते हैं। आपका भाई है ना, आपको सिखाएगा शॉटगन कैसे चलाते हैं। उससे पहले ये वीडियो थोड़ा देख लो। वीडियो तो देख लिया, अब चलो ट्रिक के बारे में बात करते हैं। ट्रिक ये है कि जब भी तुम रश करते हो तो भगवान को प्रे करो कि सामने वाला बंदा नूब हो, क्योंकि तुम भी नूब हो जो कि 2025 हो चुका है लेकिन आप शॉटगन चलाना नहीं सीखे हो। ये ट्रिक गलती से ही बिग जैसे यूट्यूबर के सामने मत करना, नहीं तो गोली मुंह से जाके पीछे से निकलेगी। ये ट्रिक तुम स्प्रेगर और सराग जैसे बंदे के सामने कर सकते हो, क्योंकि इन लोगों को तो हर वक्त प्यार होता है ना।